بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين ہر قسم دی حمد و ثنا بزرگی کبریائی تنہائی یکتائی بڑائی عبادت دے لائق ریاضت دے لائق وحدت دے لائق اللہ مالک العلام اللہ وحدہ لا شریک دی ذات پاک درود و سلام امام الانبیاء حبیب کبریا احمد مصطفیٰ امام کل ختم الرسل امام نبیاں شاہ رسولاں نیر تابا امامنا فی الدنیا و امامنا فی الاخرہ و امامنا فی الجنہ جناب سیدنا حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی ذات گرامی تے صاحب و عدی ساتھی و بزرگ اور دوستو اللہ پاک دے بہت بڑا احسان ہے کہ جس مالک نے سانو مسلمان پیدا فرمایا اور اس مالک دی مہربانی کہ جس نے سانو امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا فرد بنایا اور اس کو بڑھ کے اس دا احسان اور فضل ہے کہ اس نے ساڑی رہنمائی واسطے سانو جہنم کو بچان واسطے جنت رستہ دکھان واسطے اپنی مقدس اور مطہر کتاب قرآن مجید جیسا تحفہ عطا فرمائے اللہ پاک کو دعا ہے اللہ تعالی صحیح معنی دے اندر کتاب و سنت نو سمجھ کے ادھر المحبت کر کے ادھر عمل کرنے دی توفیق عطا فرمائے حضرت سیدنا یوسف علیہ السلام سلام چل دے چلاو دے مصر دے بزارہ دے اندرو وک دے وکان دے عزیز مصر دے کر دے اندر پہنچ جان دے نے اور عزیز مصر دے کر دے اندر جدو پہنچے اللہ تعالیٰ نے ان انو جوانی عطا فرمائی ہے اور اس جوانی دے اندر پھر اللہ تعالیٰ نے منصب نبوت بھی عطا فرمائے سیدنا حضرت یوسف علیہ السلام ایک اللہ کے نبی نے اور دوسری بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انہوں ادھے حسن دا مالک بنایا تو سیدنا حضرت یوسف علیہ السلام جس گھر دے اندر رہ رہے ہیں اخلاقی طورتے بھی الحمدللہ اللہ دا نبی بڑا ہی معتبر ہوتا ہے حسن و جمال دے حساب دے نالوی اللہ دے نبی آلہ ہندے نے اور اخلاقی طور تے سیانہ ہونا اے نبیان دا بھی خاص ہے جس طرح عام لوگاں نو اللہ تعالیٰ دان اور سرکل عطا فرماندے اے وے معاملات دی سنجیدگی اللہ تعالیٰ انبیاء علیہ السلام نو بھی فرماندے اللہ دے نبی حضرت یوسف علیہ السلام اس قدر معاملات دے اندر بہترین نے کہ عزیز مصر نے ہر سیدھا کر دے اندر اختیار دے دی معاملات اینہ دے نالی چل دے نے تو چل دے ہاں حالات اس قدر پلٹا کھا گئے تبدیلی ہو گئی کہ عزیز مصر دے کر دے اندر جو نہ دی اہلی ہے جنانو تفسیرہ نے زلیخہ دے نام تو یاد کیتا ہے اس بی بی نے سیدنا حضرت یوسف علیہ السلام نو دیکھیا
और यूसुफ अली सलातुसलाम दे हुस्नो जमाल किरदार अखलाक नू वेख के फरेफ्ता हो गई और इहदे दिल दे अंदर ख्याल है वेख के किसे तरीके यूसुफ मेरे जाल दे अंदर फनस जाए भावे ये मुलाजम ही है भावे साडा गुलाम ही है इनू चाहिए कि मेरे अगे पिछे फिरे टुरे खाशात जो मेरिया ने उन्होंने एहतराम करे लेकिन अल्लाह के नबी जेड़े ने उन्होंने गैर औरतों की तरफ ना ख्याल होंगे ना ध्यान होंगे ना तवज्जो होंगी। अल्लाह पाक ने हर नबी वास्ते एक बेहतरीन सिफत रखी होंगी है कि नबी अपनी कौम के अंदरों बेहतरीन शख्स होंगे। ये औरत चाहती है कि यूसुफ मेरे जाल के अंदर फंस जाए और सैयदना हजरत यूसुफ अल्लाह को डरन वाले उन्होंने नजर यूसुफ अली सलाम ते यूसुफ अली सलाम की नजर अरशवाले रहमान की तरफ ये दुनिया दिया रंगेनिया ते खूबसूरतियां वेखदी है लेकिन मेरे यूसुफ अली सलातो सलाम आखरत उत्ते नजरां रखियां ने और अज भी ये हालात ने किसी नौजवान बेटी या बेटे का यह मामला होए खुदा की कसम में बेहयाई ते बुराई को ओही बंदा बच सकता है जिन्हों अरशवाला रहमान बचाए वगरना अज दे जड़े मौजूदा दौर के हालात ने नेकी नालो बुराई बहुत ही आसान हो चुकी और राबते ताल्लक जड़ा वह तो बिल्कुल ही गल ही कोई नहीं मोबाइल ने इना आसान कर दिता है कि जिन्हों चाहो जिथे चाहो अपना पैगाम बुराई बेहयाई जितनी मर्जी आसानी दे नाल भेज दियो ये मुश्किल ही कोई नहीं रह गया। तो हजरात सैयदना हजरत यूसुफ अली सलातो सलाम दे बारे अंदर ये बीबी ख्यालात और वसवसा दिल के अंदर असल के अंदर शैतान की तरफों ये पालती रही है इंतजार करती रही है कदो मौका मिले ते मैं इहदे नाल गल करा। एक दिन ऐसा मौका बन गया तो सैयदना हजरत यूसुफ अली सलातो सलाम दे नाल इस बीबी ने गल्लां करनियां शुरू कर दी। इसे वास्ते मेरे पैगंबर ने फरमाया ना कि जिते दो एक मर्द एक औरत गैर महरम जमा हो जान उते तीजा शैतान आ जान। यानी अल्लाह दे पैगंबर ने ऐसी खलवत तो मना फरमाया कि ऐसी खलवत होए ही कोई ना भावे अजीज रिश्तेदार क्यों ना हो एक मर्द और एक औरत जेड़े गैर महरम ने जिन्हों का आपस के अंदर निकाह हो सकता है उन्होंने अकेलिया नहीं होना चाहिए अपने घर वालों तो अलग नहीं होना चाहिए। जो दो होंगे ने तीजा उन्होंने अंदर शैतान आ जाता है और जो शैतान आता है फिर शैतानी वसवसात आते हैं फिर बड़िया बड़िया इज्जत जड़िया ने बर्बाद हो जाए। अल्लाह के नबी हजरत यूसुफ अली सलातो सलाम यह बीबी एक दिन मौका मिल गया कुरान नू सुनिए ते फिर मैं गल सुनाना चाहना। अल्लाह जो जलाल वाले कराम ने कुरान दे अंदर नक्शा किसी रब ने की फरमाया फरमाया वरावदतुह लती फी बैतिहा अम नफ्सही व गल्लकतिल अबवाब व कालत हैता लका कालम आज़ल्लाम इन्नहु रब्बी अहसन मसवाया इन्नहु ला युफलिहु ज़ालिमून। कुरान आंदा इस बीबी ने इस तरह करके दरवाजे बंद कर लेने नाल अपने महल दे दरवाजियां नूं ताले लगा रहे ने ताले लगा के दरवाजियां नूं बंद कर ले आवे। अल्लाह दे नबी हजरत यूसुफ अली सलाम नाल गल्लां करनियां शुरू कर दित्तियां ए बीबी आंदी है यूसुफ तेरिया जुल्फां बड़ियां प्यारियां लगदियां ने ऐ ते चाला हुंदियां ने ना मर्द दे कोल नौजवान आ जनाब किसे नौजवान
बच्ची इस तरह के कमेंट कर दे मायल हो जाती है। ये हजरत यूसुफ अली सलातो सलाम नु तफसीर कुरतबी वाले लिखे है, हजरत यूसुफ अली सलातो सलाम नु इस बीबी ने जनाब पहला हमला ये किया, यूसुफ आ तेरिया जुल्फा बड़िया प्यारिया लगदिया ने, यूसुफ तेरिया जुल्फा बड़िया सोनिया ने, अल्लाह के नबी बड़े सियाने होंगे ने। हजरत यूसुफ अली सलाम नु थोड़ी थोड़ी समझ आ गई है, फरमाते ने बीबी जदों कबर के अंदर जावांगे ना ए जुल्फा सब तो पहले जमीन ते चढ़ जाएगियां, ये सब तो पहले मेरे को जुदा हो जाएगियां। सुलेखा कहती है यूसुफ तेरिया अखां दे अंदर रानाई बड़ी है, बड़िया खूबसूरत ते दीदा जेब तेरिया अखां ने। सैयद हजरत यूसुफ अली सलाम फरमाते ने बीबी अगर कबर दे अंदर अजाब होया ना, कबर दे अंदर पकड़े गए ना, ते याद रखिए अखां जेड़िया रुखसारा तो बहिंदियां नजर आन गियां, यानी ए पानी दे बुलबुले दी तरह मछलियां होईयां तेनू नजर आन गियां। हजरत यूसुफ अली सलाम दे नाल ए बीबी जनाब इस तरह दियां मायल करन वालियां गल्लां करदी है। हजरत यूसुफ अली सलाम दियां नजरां आखरत दे दिन दे उत्ते ने नाल ए कहिंदी ए बीबी ए कह लगी जुलैफा यूसुफ तेनू अल्लाह ने हुसन बड़ा अता कीता, तू सोहना बड़ा वे। ए लफ्ज इन्ने कु सुन के नौजवान भी डिग पैंदा है, ते नौजवान बेटी भी जड़ी है ओदे भी दिल दिमाग दे अंदर जनाब शैतानी ख्यालात वारत हो जांदे ने कि फलाना मेरा बड़ा मोहतरफ है। ए बीबी कहिंदी है यूसुफ तेरे ते हुसन और जमाल बड़ा वे, तेरे ते रुखसार बड़े खूबसूरत ने, आए ना दी उते लालियां बड़िया चमकदिया ने। अल्लाह अल्लाह बीबी तारीफा कर दी जा रही है। अल्लाह दे नबी यूसुफ अलैहि सलाम फरमांदे ने बीबी ऐ ओ जिस्म है ना, अगर अल्लाह दे अजाब दे अंदर फड़िया गया इन्हां चेहरियां नूं इन्हां दे उते ना मास रहेगा ना चमड़ी रहेगी, आ कीड़ियां दे कम आ जाएगा। ए दुनिया आरजी है। हजरत यूसुफ अलैहि सलाम दा मैसेज ते पैगाम की है, ए दुनिया जड़ी है ए आरजी है, ए धोखिया दे अंदर नहीं आना, ए फरेब दे अंदर नहीं आना। सोनिया अज ए मेरे तेरे मुआशरे दे हालात भी बन गए ने, ए दो तीन चार डायलाग जड़े ने नौजवानों दे हत्थे चढ़ गए ने, आ नौजवान बेटी ते बेटे ने एक दूसरे नु मैसेज दे जरिए व्हाट्सएप दे जरिए ए जड़े कमेंट ने पास कर दिते ने ओदे तकरा पहुंच गए ने। अल्लाह अल्लाह शैतान नु अपना काम करन दा मौका मिल गया वे। ए बीबी परेशान है अपने घर दे अंदर, मेरे चाहन वाले दा पता नहीं की हाल है, नौजवान अपने घर दे अंदर परेशान है, जिन्ने मेरिया इन्नियां तारीफा कीतिया ने मेरे बारे अंदर पता नहीं वो की सोचती होगी। ए शैतानी ख्यालात ते वसवसात ने सोनिया ए दुनिया की जिंदगी ते आरजी जी जिंदगी ए नाल ए बारे अंदर एदियां रंगीनी बारे अंदर अगर मैं तू शैतान दे हत्थे चढ़ गए ना ते सोनिया कबर दी जिंदगी बड़ी मुश्किल हो जाएगी, मौत दे वेले बड़े मुश्किल हो जाएंगे। मैदाने महशर दियां सख्तियां जेड़िया ने खुदा दी कसम तबाही मचा देनगियां। और मैं ते कईआं मुफस्सरीन दियां तफसीरां दे अंदर पढ़िया जेड़ा बंदा इस जुर्म दे करीब आ जांदा दे लोगो दुनिया दे अंदर ही उहदे हालात बदतर होना शुरू हो जांदे ने। के मैं देना एक बंदे का वाकया पढ़िया, आ जनाब रेहड़ी दे उत्ते उहने इसरा करके मूंगफली वेचदा पिया सर्दी दे मौसम दे अंदर, ते उहने इसरा करके एक कतबा जड़ अपनी रेहड़ी दे उत्ते लगाया, लिखिया कि ये जना फना। किसे पुछन वाले ने उहदे कोलों सवाल कीता, यार वेचना तू मूंगफली है ते ऐ तेरा मैसेज मैनू समझ नहीं आया, ऐ रेहड़ी दे उत्ते मूंगफली दा रेट लगा, तू चनिया का रेट लगा, रेहड़ी दे तू रेहड़िया का रेट लेके लगा, लेकिन तू लिखिया है जना फनाए। अल्लाह अल्लाह ने पूछने वाले जदो सवाल किया कह लगा सजना असल गल ही ऐवे जे तेनू समझ आ जावे, मैं जड़ी गल तू लिखिया मेरे को पूछते सही ना। कहिंदा मैं अज तेनू रेहड़ी ते बेहाल नजर आना पिया, ते मैं इन्हां हालात दे अंदरों गुजरन की वजह तो वगरना मेरे को
दो पेट्रोल पंप होया कर दे सन। मैं सरमायादार लोगों के अंदर मेरा शुमार जी, बस एक बीबी एक दो बीबी के पीछे लगे आवां। ऐसा मैनू तबाहियां मचिया ने, ऐसिया बर्बादियां हुई ने, अज मैं उन्हें पेट्रोल पंपा तो महरूम हो गए। जनाब सड़क किनारे रेड़ी लगाम ते मजबूर हो गया। ते मैं कहना वा मेरे नाल जो होई है किसे होर दे नाल ना होवे। इस वास्ते मैं हर बंदे नू अपनी दास्तां सुनांदा। मैं भी एक नामवर बंदा होया करदा सा अपने शहर दे अंदर, अज परदेसी बन के आके इस जगह ते शर्मा दा मारिया मूंगफली पिया बेचना वा। अल्लाह की कसम है उस बंदे ने नाले बात दसी ते नाले रो रहा कहिंदा है ए फना करके रख दिंदा, ए बेहयाई जड़ी है बर्बाद कर दिंदी है, दुनिया दी मईस्तां तबाह कर दिंदी है। नौजवान बेटी ते बेटे नूं मैं एही मैसेज दियांगा, ए जड़े शैतानी चाला ने इन्हां दे अंदर कदी भी नहीं दाखल होना। शैतान दे वसवसा दे अंदर नहीं आना। ए दुनिया नूं बड़ा रंगीन कण के पेश करदा जे, लेकिन खुदा दी कसम दुनिया भी बर्बाद आखरत भी बर्बाद। इस वास अगर तेरे वालदेयां ने तेरे ते भरोसा कीता है, तेनूं मोबाइल लैके दिता है, इन्हां दी इज्जत दा ख्याल भी रखना तेरी जिम्मेदारी है। तेरे बाप दी किते इज्जत रुल ना जावे, तेरे भाइयों की शान किते बर्बाद ना हो जावे। ए दुनिया दे डाकू ते गंदे लोग ने जड़े तेनू मोबाइल दे जरिए गुमराह करन दी कोशिश कर दे, तेरी इज्जत नाल खेलन दिया कोशिश कर दे। बड़े इन्हां कोल फरेफता डायलाग हुंदे, लेकिन इन्हां दे डायलाग दे अंदर नहीं आना। नौजवाना अल्लाह की कसम है इन्हां चीजा दे अंदर तेरे रिजक दे अंदर भी कमी आएगी, तेरा दिल भी मुर्दा हो जाएगा, तेरा वक्त भी जाया हो जाएगा, बर्बाद हो जाएगा दुनिया के अंदर कामयाब होने तो पहले ही। इस वास्ते सोनिया मेरा मैसेज ते पैगाम की है, अल्लाह वाला बन जा। ऐ दुनिया तो नजरा हटा के अगली मंजिल की तरफ नजरा दौड़ाया करना। ऐ दुनिया ए कूड़ी ए तो काम खामी तो ए चार दिन दी कूड़ी दुनिया तो काम खामी तू कितों तो आया लम्मी सोच दौड़ामी तू आके तू इत्थे एवें भुल न जामी तू ए जिंदगी हमेशा रहनी नाई ओए वक्त करीब आया झूठ न जान तू किथे नी साथी तेरे मार ध्यान तू मरिया नू वेख जाके कब्रस्तान तू अज पेनी नू माने ताईं ते जान बलावे लेंदी पेश निजाम दी जुबान ततलावे सिद्धी गल नहीं आम दी बदल गई अख विचों चिट्टी दस्याम दी बदल गई अख विचों चिट्टी दस्याम दी ते जिंदगी उम्मीद कोई नाई ओए अखियां ने ताड़ी लाई होइया हैरान ने चेहरे ते जर्दी वर्दी हाल बिरान ने ओए अखियां ने तादर नखा तारे लग गई ओए अखियां ने ताड़ी लाई हाल होया हैरान ने चेहरे ते जर्दी वर्दी हाल वीरान ने मौत ने सैनत मारी ओए मौत ने सैनत मारी टुट गए तरान ने हुन पहुंचन गियां खबरां दूर ताई है ओए पैना ते पाई बह के आंसू बहाम दे अज जिंदगी दे मेले सब उजड़े निजाम दे
पानी दी चमची पर मुंह नल लाम दे पानी दी चमची पर मुंह नल लाम दे पर पीन दी ताकत हुंदी नहीं ओए उठ गया पंछी जेड़ा बोलियां सिपाम रह गया पिंजरा खाली डर पे आमदा उड़ गया पंछी बड़े बड़े नामवर लोग जेड़े बोलियां पान वाले गुफ्तगुआं करन वाले तकरीरां करन वाले और अल्लाह दी कसम आज दी खबर आज ही जनाजा 3:15 बुटर दे अंदर साडे एक नौजवान बड़े ही प्यारे हस मुकड़ा नौजवान आलमे दीन ते बाप भी आलमे दीन हाफिज़ सुहैब असलम साहब अल्लाह नू प्यारे हो गए की पता सी इंज दे हालात बन जाने आ थोड़ा अरसा ही होया एक साल या साल दा कुछ हिस्सा गुजरिया बाप आलमे दीन ते मस्जिद दे अंदर जुमा पढ़ान वाले वह भी दुनिया तो चले गए अज उन्हां दा लखते जिगर बेटा हाफिज़ ते आलमे दीन वह भी दुनिया तो चला गया सोनिया असा भी जाना तुसा भी जाना अल्लाह उन्हां दे उत्ते रहमत फरमाए अल्लाह उन्हां दे गुनाहां नूं माफ फरमा दे अल्लाह उन्हां दीआं कबरां नूं जन्नत दे बाग बना दे सोनिया गौर कर लै ओए उड जाना पंछी जेड़ा बोलियां सी बोलदा रह जाना पिंजरा खाली ओए उड जाना पंछी जेड़ा बोलियां सी पामदा रह जाना पिंजरा खाली डर पे आमदा हुन प्यारे तो प्यारा कोई हाथ नहीं उलामदा टूट गए नी रिश्ते दूर ताई है ते दे के गुसल गल विच कफनी चपाइया दे के गुसल गल विच कफनी चपाइया लैओ वीरा तेरी एहो ही कमाइया छड के तुर चले सज्जन ते पाइया किसे ने साथ कीता नाई अल्लाह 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 दुनिया दी जिंदगी दे धोखियां दे अंदर नहीं आना अल्लाह दे नबी हजरत यूसुफ अली सलाम दे नाल ए बीबी गल्लां करदी है ते यूसुफ अली सलाम आखरत दीआं गल्लां करदे ने अल्लाह अल्लाह ए बीबी आंदी है यूसुफ हुण ते हद ही क्रॉस हो गईआं ने मेरे को बर्दाश्त तो गल अगा मंग गई है यूसुफ हई तलक अपने जनाब रब दे उते पर्दा पाके दरवाजे बंद कर दिते ते बनाओ सिंगार करके ए बीबी आंदी है हई तलक एक बारी नजर भर के मेनू वेख ते सही नाल एक बारी प्यार दी नजर मेनू वेख ते सही नाल हाय हाय शैतान ऐसे डायलॉग जड़े अज दे नौजवान नूं भी दिंदा है बेटियां नूं भी दे दिंदा ते बेटियां नूं भी दे दिंदा है हाय अल्लाह हजरत यूसुफ सलाम ने की फरमाए बीबी अल्लाह दे नबी इंज दे नहीं हुंदे बीबी गुलामां दा कम इंज नहीं हुंदा मालक जिन्हां ते मेहरबान होण इंज दे कम नहीं करदे जिन्हां दीआं रब ते नजरां होण तन्हाइयां दे फायदे नहीं उठांदे आंदे ने कालम अल्लाह मैनूं अल्लाह दी पनाह मैं इस कम वाला नहीं असीं इंज दे नहीं असीं इंज दीआं हरकतां करन वाले नहीं इन्ना हो रब्बी अहसन मसवाया इन्ना बंगले अंदर मेनू जगह दी रहन बहन उठन बैठन का मेनू इज्जत वाला मुकाम दिता है दूसरा तर्जमा है मेरे रब ने मेरे ते एहसान किया कितने खूह दियां कालियां घाटियां सन कितने मिस्र दे बाजार ते कितने अजीजे मिस्र दा महल्ले मैनूं इन्नियां शानां अता कीतियां गईआं ने दुनियावी तौर ते भी गल ठीक नहीं रहमान दा बंदा होण ते भी गल ठीक नहीं मैं अल्लाह दी पनाह दे अंदर भी आउणा नाले अपने मौसम दे एहसान भी सामने रखना वा अल्लाह दी कसम है अज नौजवान जिहड़े घर दे अंदर रहिंदा है उस घर दे उत्ते नजरां पा के डाके मारना शुरू कर दिंदा है उस घर दी इज्जत बर्बाद करन दे उत्ते आ जनाब तुल जांदा वे अल्लाह ताला साडीआं इज्जतां दी हिफाज़त फरमाए
अल्लाह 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 दे नबी हजरत यूसुफ अलैहि सलाम फरमांदे ने इन्नहु रब्बी अहसन मसवाया इन्नहु ला युफलिहु ज़ालिमून। ज़ालिम लोग जड़े ने कभी भी कामयाब नहीं होंदे। माना की है जड़े इंज दे जुल्म करन वाले होंदे ने दुनिया भी बर्बाद हो जांदी है आखिरत भी तबाह हो जांदी है। इस वास्ते नौजवान ने पैगाम याद रख अल्लाह दे नबी हजरत यूसुफ अलैहि सलाम ने फरमाया अल्लाह को डर जा अल्लाह को डर जा ते मोसना दा ख्याल करया कर ते जुल्म करन वाला बंदा जड़ा इन्नियां गंदियां हरकतां करदा वे सोनिया उनू कामयाबियां ते टोईयां नहीं मिलदियां। गल चल पई है ते यार थोड़ी जी गल समझा दे नौजवान कसरत दे नाल तशरीफ फरमाओ मेरा मैसेज नौजवानों तक पहुंचेगा। अल्लाह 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 सुलजलाले वाले करम दे पाक पैगंबर ने सलाम ने भी यही मैसेज दिता ना जेड़ा बंदा इन हालात दे अंदर अल्लाह दे कोलो डर जाए अल्लाह उनू बड़िया इज्जत कर दे कि अम्मत दा दिन होएगा। इमामे कायनात अली सलाम फरमांदे ने जदो कोई भी आसरा नहीं होएगा कोई भी साथी नहीं होएगा सब आती ज़िल्लुहुम अल्लाह फी ज़िल्लिही यौम ला ज़िल्ला इल्ला ज़िल्लुहु इमामुन आदिलुन वसाबुन साफी इबादत रब्बिहिम वराजुलुन कल्बुहु मुअल्लकुन फिल मसाजिद वराजुलान तहाब्बा फिल्लाह इज्तमा फिल्लाहि व तफर्रक फिल्लाह वराजुलुन इमरातुहु दातु ज़ात मनसब व जमालिन इला नफ्सिहा कालम आज़ल्ला गल नेड़े मुकाई फरमाया। सात किस्म दे लोग होणगे जिन्हां अल्लाह कियामत नूं अपने अर्श दा साया नसीब करेगा। उन्हां दे अंदर इको बंदा जिन्हों अल्लाह ने इख्तियार दिते ने इख्तियारां दे उत्ते इंसाफ करदा अदल करदा जुलम नहीं करदा अपने भाइयां नाल जुलम नहीं करदा अपने बच्चियां दे नाल जुलम नहीं करदा अपने अजीजां दे नाल इख्तियारात अल्लाह ने अता कीते ने घर दा माहौल इंसाफ वाला बनांदा इलाके दा इंसाफ वाला बनांदा शहर दा मालिक ते इंसाफ करदा वे अल्लाह ने मालिक बनाया वे मुल्क दा ते इंसाफ करदा वे फरमाया जज लग गया ते इंसाफ करदा ऐसा चो लग गया ते इंसाफ करदा तफ्तीशी अफसर ते इंसाफ करदा वकील ते इंसाफ करदा अल्लाह अल्लाह इंसाफ करन वाले नु कयामत नु अल्लाह अपने अर्श दा साया नसीब करेगा। दूसरा वो बंदा जिदा दिल मस्जिद नाल जुड़ जांदा जिदा दिल मस्जिद नाल जुड़ जांदा जिवें अपने घर दा ख्याल करदा रब दे घर दा ख्याल करदा जिवें अपने घर दे नाल बड़ा मुखलस है रब दे घर दे नाल भी बड़ा मुखलस है जिवें अपने घर दी छोटी छोटी चीज दा ध्यान रखदा इवें अल्लाह दे घर दा भी बड़ा ध्यान रखदा जिवें उहनूं अपने घर दे अंदर सुकून मिलदा इवें रब दे घर दे अंदर हुंदा ते उहनूं सुकून मिलदा जिवें अपने घर दे उत्ते खर्च करदा रब दे घर ते भी खर्च करदा जिवें अपने घर दे अंदर कर दिया परेशान नहीं हुंदा अल्लाह दे कर दे अंदर खर्च कर दिया भी परेशान नहीं हुंदा। अल्लाह अल्लाह फरमाया तीसरा ओ बंदा जे जिहड़ा ओ जिहड़ा मस्जिद नाल दिल लग जांदा है और तीस एक बंदा ओ फरमाया जो लान तहाबा फिल्ला इजतमा फिल्ला व तफर्रक फिल्ला अल्लाह अल्लाह आपस दे अंदर मुहब्बत करदे ने प्यार करदे ने प्यार करन दी वजह अल्लाह दा दीन दा दीनदारी दी वजह कोई यारे बंदा नमाज़ी है यारे बंदा हाफिज़ है कुरान है ये बंदा नमाज पढ़ांदा वे नमाज पढ़दा कुरान पढ़दा ते कुरान पढ़ांदा दीन दी निस्बत दी वजह ते दूजे नाल प्यार करन वाले दो बंदे फरमाया कयामत नूं अल्लाह दे अरश दे साए थले होणगे। आ सुनना मैं अपने मकसद दी गल करना चाहना फरमाया वा राजुलन दातो इमरातुन ए बीबी जनाब अल्लाह ने नूं शान वकार अता कीता ज़ात मनसब व जमाल ने बड़ी खूबसूरत भी है ते चंगे वड्डे खानदान दी वे ते दावत दिंदी है ला नफसिया गुनाहों दी तरफ अपनी तरफ बुलांदी है। फरमाया ए बंदा जिदे वास्ते औरत फितना बनाई गई है इस हालात दे अंदर भी अंदर काला माज़ल्ला काला अखाफुल्ला मैनू अल्लाह कोलो डर लगदा मैं अल्लाह दी पनाह चाहना। इमामे कायनात फरमांदे ने अल्लाह सुल जलाल वल इकराम ओदी इस नेकी दी वजह तो कयामत नूं जदों कोई साया नहीं होएगा अपने अरश दा साया कर देगा ते बचदा ओही जे जिन्हों ओ बचावे
बाच ओ ही सकदा है जिदे ते ओदी मेहरबानी होवे। मेरे पैगंबर तशरीफ फरमाने अज दा जुमा इसे पासे समझ लो ना, इंशाल्लाह बाकी गल्लां फिर करांगे। अब मैं चाहना किसे नौजवान दे दिल दे अंदर अगर गल बह जाए फायदा हो जाए ते खुदा दी कसम जुमा पढ़न पढ़ाउण दा भी फायदा होएगा ना। अल्लाह दे पैगंबर ने सलाम तशरीफ फरमाने एक बंदा आ गया नबी पाक दा, नवा नवा कलमा पढ़न वाला बंदा सहाबी बनन वाला आ गया। आके कहिंदा सोने हो एक इजाजत मैनू चाहिए। अल्लाह दे पैगंबर फरमाते ने कादियां इजाजत मंगना। अल्लाह दे नबी जी मैं तुहाडा कलमा पढ़ लिया, मैं दीने इस्लाम दे अंदर दाखिल हो गया, लेकिन मेरे अंदर एक बुराई जे, मैं गुनाह करना वा बेहयाई बुराई करना, मैनू जिना दियां आदतां ने ते मैं ओह नहीं छड़ सकदा, मेरे कोल ओह नहीं छुड़दी, मैनू इजाजत दे दिओ। मेरे पैगंबर दे सहाबा तशरीफ फरमा, एक नजर आमिना दे लाल दे चेहरे ते, एक नजर उस बंदे दे चेहरे ते, उस शर्मा ते हयामा वाले पैगंबर दे नाल किहड़ियां बेहयाई दियां गल्लां करना वे। अल्लाह अल्लाह करीब सहाबा इहनू मजलिस तों उठा के बाहर कर देण। मेरे पैगंबर ने फरमाया इहनू मेरे करीब लियाओ नाल। अल्लाह अल्लाह जुर्म मुजरम दे कोलो नहीं, नफरत जुर्म दे कोलो वे मुजरम दे कोलो नहीं। अल्लाह की माना है जिहड़ा बंदा गुनाह करन वाला ओहदे नाल नफरत ना करिया कर, बल्कि जिहड़ा उहने गुनाह कीता ओहदे कोल नफरत करिया कर। मुजरम बंदे नूं समझाउणा चाहीदा है, ओहनूं करीब करके कोई गल दसणी चाहीदी है। अल्लाह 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 दे पैगंबर फरमांदे ने की आखिया ई, कहिंदा सोनिया ऐ बीमारी इहदी इजाजत दे दिओ। नबी अलैहि सलाम फरमांदे ने अच्छा इजाजत मैं तैनूं दे दिंदा, पर एक गल ते दसना, तू बर्दाश्त करेगा, तू गुवारा करेगा, एवं जिमें तू आया मैं। एक होर बंदा आवे ते तेरी बेटी वास्ते इजाजत मंगे, एवं एक होर बंदा आवे ते तेरी बीवी वास्ते मेरे को इजाजत मंगे, अगर कोई होर बंदा आवे ते तेरी मां वास्ते मेरे को इजाजत मंगे, अगर कोई होर बंदा आवे ते तेरी भैन वास्ते मेरे को इजाजत मंगे, क्या तू इस बात को बर्दाश्त कर लवेगा? कहिंदा अल्लाह दे नबी जी किवें हो सकदा वे, मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता अपनी बेटी के बारे अंदर, मैं बर्दाश्त नहीं कर सकदा अपनी बहन दे बारे अंदर, मैं बर्दाश्त नहीं कर सकदा अपनी मां दे बारे अंदर, मैं बर्दाश्त नहीं कर सकदा अपनी बीवी दे बारे अंदर। अल्लाह दे पैगंबर फरमांदे ने फिर सोहनिया गल सुन, जिन्हां दे बारे अंदर तू मेरे कोल इजाजत मंगना वे, जिहड़ा तेरे दिल दिमाग दे अंदर फतूर ते कीड़ा बह गया जानना वे, ओह भी ते किसे दी मां ए ना, ओह भी ते किसे दी बेटी ए ना, ओह भी ते किसे दी बहन ए ना, ओह भी ते किसे दी भैन ए ना। अल्लाह अल्लाह तू किहड़े रिश्तियां दे बारे अंदर मेरे कोल सवाल कर रहे है? कहिंदा सोनियो फिर एवें करो ना, मेरे वास्ते दुआ ही कर देवो, ऐ मेरे दिल दे अंदर ओ फितना जेड़ा निकल जाए, ए बेहयाई कोलो मैं बच जावां। सोनियो मैं एक नुस्खा तेरी खिदमत दे अंदर पेश करदा, शायद तेरी जिंदगी बदल जावे। अल्लाह दे पैगंबर ने ओहदे वास्ते दुआवां कीतियां, अल्लाह दे नबी ने ओहदे सीने ते हाथ रखिया वे, सीने ते मेरे आका ने अब्दुल्ला ऐ जेड़ा अपना ते रख दिता, ते रख के मेरे आका अल्लाह को दुआ करते ने, अल्लाहुम्मा फिर ज़म्बहू व तहिर कलबहू व हसन फरजहू। अल्लाह सोनिया एदे गुनाहां नूं पिछले जड़े कर चुकी है, अल्लाह दे पिछले माफ कर दे, अल्लाह दे दिल नूं साफ कर दे, अल्लाह दी शर्मगाह दी हिफाजत फरमा। सोनियो नबी दे सहाबा की आंदे ने इस दुआ तो बाद असीं उस बंदे नूं वेख्या मदीने दे बाजारां दे अंदर फिरदा सी, कदी उहने अख चुके उतां वेख्या ही नहीं। अगर तू ही चाहना वे तेरे दिल दियां मैलां कुचालां साफ हो जान, अगर दिल दिल दे अंदरों बुराई ते बेहयाई दी मुहब्बत मुक जाए, अगर तू ही चाहना है इस गुनाह दे कोलो बचना, ते है नुस्खा जेड़ा याद कर ले, नबी दे सहाबी दे अल्लाह दे नबी दे कोलो दुआ की करवाई सी, तू आप दुआ कर लिया कर, अल्लाहुम्मग़फिरली अल्लाहुम्मग़फिर ज़म्बी व तहिर कल्बी व हसन फरजी। अल्लाहुम्मग़फिर ज़म्बी अल्लाह मेरे गुनाहां नूं माफ कर दे, व फिर कल भी आ जिहड़ा दिल मेरा फितनियां दे अंदर मुबतला शैतान दे पिछे लगे है, जिन्हें मैनू बर्बाद करके रख छड़े है, जिन्हें मैनू फितनियां दे अंदर पा दिता है, जिन्हें मैनू तबाह करके रख छड़े है, जिदी वजह तो मैं अपने घर दियां दी इज्जत नूं बर्बाद करन तो भी गुरेज नहीं करदा, अपने मापियां दे नाल भी आकड़ जांदा वा,
जिथे मैं चाहना वा उवें होना चाहिए, जिवे मेरा इरादा इवें होना चाहिए। अल्लाह अल्लाह ऐ दिल की जड़ी जमीन गंदी हो जाए ना, खुदा की कसम हया मुक जाती है, हयावा मुक जा ते फिर बंदे दे सामने कोई शह भी इज्जत वाली नहीं रह जाती। अल्लाह को दुआ करिया कर, दया किया कर, रब नू कसरत दे नाले दुआ करिया कर। अल्लाहुम्मग़फिर ज़म्बी वतहिर कल्बी वहसिन फरजी। अल्लाह मेरे गुनाहों नू माफ कर दे, अल्लाह मेरे दिल नू पाक कर दे, अल्लाह सोनिया मेरी शर्मगा की हिफाजत फरमा। खुदा की कसम है जिन्ने मर्जी मनसूबे बंजन गुनाह करन दे, अगर तू अल्लाह को दुआवा करेगा तो मेरा रब ते अगे ही चाहता मेरा बंदा मेरा बने तो सही ना, मेरे ना निस्बत जोड़े तो सही ना। तेरे मनसूबे गुनाह वाले होंगे, रब दियां ताकतां बचाण वालियां होंगियां। ओए जे अरबी नहीं आउंदी ते उर्दू पंजाबी दे अंदर ही कह रहा कर। अल्लाह सोणिया मेरे आ मैनू गुनाह है जिन्ने कर चुके उन्हां दी माफी दे दे। अल्लाह सोणिया ए दिल दा टुकड़ा जिहड़ा जिहदी वजह तो सारा जिस्म बर्बाद हुंदा है, अल्लाह इहनू बुराई तो पाक कर दे, इहनू शैतान दे सर तो पाक कर दे। अल्लाह सोणिया मेरी शर्मगा दी हिफाजत फरमा, तेरी शर्मगा दी हिफाजत दी जमानत तेरे घर दी जनाब इज्जत दी जमानत है। अगर तू अपने आप नू इस गंदे फेल दे अंदर दाखल करेगा, याद रखी तू अपने घर वास्ते इस बुराई नू आसान कर लवेगा। अल्लाह अल्लाह इस वास्ते अल्लाह दे कोलो दुआवां करिया कर, इल्तजावां करिया कर, ओदे सामने सवाल करन तो गरीब ना करिया कर, चकिया ना कर। दुनिया दियां लज्जतां बर्बाद कर दिंदी है बंदे दी दुनिया भी ते आखरत भी, ये मामूली जी लज्जत है। खुदा दी कसम है कल कयामत नू भी बंदा जलील हो जाएगा, जदों सारे अजी इत्थे दुनिया दे अंदर ते बंदा लुका छुपा के गलती गुनाह कर लैंदा, डरदा मैनू कोई ना वेख ले, मेरे ते किसे दी नजर ना पै जाए। ते कदी ख्याल कर जदों मैदाने महशर दे अंदर हजारां लोग होण, तेरी मेरी मामूरी खोल के फिल्म चला दी जाए, डाटा खोल दिता जाए, ए की करदा रहा इत्थे की करदा रहा। याद रख तेरे मापे भी मौजूद होण, तेरियां भैणां भी मौजूद होण, तेरी मां भी मौजूद होवे, तेरे घर वाले सारे रिश्तेदार अजीजो घर मौजूद होण, तेरी मेरी उत्ते फिल्म चला दी जाए। ए गंद की घोलदा पिया, की बेहयाइयां करना पिया। खुदा की कसम है जेड़ा साफ तवेर अल्लाह पाक ने फरिश्तियां नूं अता कीता, उहदे अंदर जर्रा भी मिस नहीं हुंदा, हर चीज नोट कर लैंदे ने। ते सोनिया जे तेरे मेरे ये हालात अल्लाह कयामत नूं मैदान महशर दे अंदर लोकां दे सामने खोल दिते ते की बनेगा, जदों बंदा एक एक किंडे की नूं तरसदा होएगा ते उहनूं ते थां नहीं लभेगा डुबण नूं। इस वास्ते सोनिया ओए दुनिया ते बच कोई नहीं सकदा, ओही बचदा जिन्नू बोलो बोलो जिन्नू जिन्हों अर्श वाला बचाए ते ओही बचाउंदा है। इस वास्ते उहदे कोल दुआ करम ते ना शरमाया कर, ना चकिया कर, दुनिया च भी कामयाब हो जाएगा, आखिर दियां बर्बादियां तो भी बच जाएगा। अल्लाहुम्मग़फिर ज़म्बी वतहिर कल्बी वहस्सिन फरजी। अल्लाह मेरे गुनाहों नूं माफ कर दे, अल्लाह मेरे दिल नूं साफ कर दे, अल्लाह सोनिया मेरी शर्मगा दी हिफाजत फरमा। छड़ दे दुनिया दियां लज़तां, छड़ दे दुनिया दे गुना, आखिया कर अपने रब दे सामने, तरले मिंता करिया कर। उर्दू पंजाबी केड़ा तेरे मेरे रब नू नहीं आंदी, पंजाबी दे अंदर कह रिया कर, उर्दू दे अंदर कह रिया कर, ओदे तरले मिंता कर दिया या क्या कर। गुनाहों की आदत छुड़ा मेरे मौला, मुझे नेक इंसान बना मेरे मौला। आमीन कह दियो। गुनाहों की आदत छुड़ा मेरे मौला, मुझे नेक इंसान बना मेरे मौला, जो तुझको जो तेरे नबी को पसंद है, मुझे ऐसा बंदा बना मेरे मौला, मुझे ऐसा बंदा बना मेरे मौला, मुझे ने हमें नेक इंसान बना मेरे मौला, हम
बना मेरे मौला तू मसजूद मेरा मैं साजिद हूँ तेरा तू मालिक मैं बंदा तेरा मेरे मौला तू मालिक मैं बंदा तेरा मेरे मौला मुझे नेक इंसान बना मेरे मौला हमें नेक इंसान बना मेरे मौला मुझे नेक इंसान बना मेरे मौला तुझे तो खबर है मैं कितना बुरा हूँ मौला ओ मेरे मौला तुझे तो खबर है मैं कितना बुरा हूँ तू ऐबों को मेरे मिटा मेरे मौला तू ऐबों को मेरे छुपा मेरे मौला मुझे नेक इंसान बना मेरे मौला मुझे नेक इंसान बना मेरे मौला कर तू अदल से काम लेगा अपने तो ठिकाना है मेरा जहन्नम ए मौला कर तू अदल से काम लेगा अपने तो मैं हूँ मुस्तहिक नार का मेरे मौला मैं हूँ मुस्तहिक नार का मेरे मौला कर तेरी रहमत की एक नजर मुझ पर ओ मौला मेरे मौला कर तेरी रहमत की एक नजर मुझ पर तो ठिकाना है जन्नत मेरा मेरे मौला तो ठिकाना है जन्नत मेरा मेरे मौला मुझे नेक इंसान हमें नेक इंसान बना मेरे मौला मुझे नेक इंसान बना मेरे मौला बस एक ही आरज़ू है तुझसे या रब मुझको जहन्नम से बचा मेरे मौला हमें तू जहन्नम से बचा मेरे मौला हमें नेक इंसान बना मेरे मौला आमीन कह अल्लाह अल्लाह सैयदना हजरत यूसुफ अली सलाम जिवें जिवें बीबी बुलांदी है पई अल्लाह दी तरफ बुला रहे अल्लाह करे साडा ईमान भी इज्जता बन आमीन कह दियो कोई अल्लाह दे कोलो मंगदे आ शर्माया ना करो अल्लाह किसे नूं भी किसे उम्र च भी हिदायत दे सकदा इस वास्ते इस मामले दे अंदर परेशान नहीं होना बुराई दे करीब नहीं जाना दुनिया भी बर्बाद आखरत भी बर्बाद ते फिर खुदा दी कसम है बेहया बंदे दी औलाद भी बर्बाद हो जांदी दीवार सिद्धी कर दी बगैर उजरत दे हजरत मूसा ने सलाम आंदे ने इन्हां साडी खिदमत सेवा भी कोई नहीं कीती ते इन्हां दी दीवार एवें सिद्धी कर दी फरमाया मूसा जी गल पता की है
काना अबू हुमा सालिहा, अल्लाह पाक ने साड़ी ड्यूटी लाई है, इत्थे इन्हां दे खजाने सन, खजानिया की हिफाजत वास्ते दीवार बनाई गई है, गिरदी सी गिर जाएगी, इहदे बच्चे जिहड़े ने जिन्हां दा खजाना महरूम हो जाणगे, इह दीवार बनाउण दा सानूं रब ने हुक्म तां दित्ता है, इस खजाने की हिफाजत का हुक्म रब ने तां दित्ता है। काना अबू हुमा सालिहा, इहदा प्यो बड़ा नेक सी, इन्हों का बाप बड़ा नेक सी, मापे चंगे होन ते औलादां दे अल्लाह ताला हिफाजत करदा जे, बुराई दे कोलो भी, बेहयाई दे कोलो भी, बर्बादी तबाही दे कोलो भी, बेरोजगारी दे कोलो भी, अगर चाहना है तेरी भी दुनिया संवर जे, तेरी औलाद जिदे पिछे धोखा फराड फरेब रिश्वत झूठ अपने सके भाइयों का माल बचन वाले साना की अता करते ने दसांगे, जेडे यूसुफ ने आखिया सी काला माज अल्लाह, फिर अल्लाह ने किनिया साना अता कीतियां, वह गुलाम सी अल्लाह ने सारा जग उहदा गुलाम बना दिता, यह शान वकार जिहड़े उहनूं खूहां दे अंदर सुट्टण वाले उहदे सामने मंगते बन के आ गए, यह वकार एवें नहीं जे मिलते, अल्लाह नाल पक्कियां यारियां लाइया मिलते जे, अल्लाह दे नाल मुहब्बतां पाया मिलते जे, उहदे नाल मुहब्बतां पा दुनिया दियां सारियां कूड़ियां मुहब्बतां छोड़ दे, दुनिया के सारे फितने छोड़ दे, दुनिया बेवफा है, यह रंगीनी है, तेनू सिर्फ शैतान की तरफों ने शैतानी वसवसात को पनाह मंगिया कर, रहमान दा ताबेदार बन के जिंदगी गुजारन वाला तू बन जा, अल्लाह ताला दुनिया आखरत इज्जतां भी देगा, बरकत भी देगा, रिजक भी देगा, अल्लाह को दुआ है जो सुनया जो सुनाया सही माने दे अंदर ओदे ते अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।